हेलो दोस्तों, न्यूरोथेरेपी पुरुषोत्तम योगी स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पीके शोभन में। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे न्यूरोथेरेपी से सर दर्द और खांसी और जुकाम के बारे में। मैं आपको बहुत बताऊंगा कि आपको बार बार कफ निकलता हो या बार बार खांसी आती हो या किसी भी प्रॉब्लम से परेशान हो तो आप मेडुला पोंस लें। न्यूरोथेरेपी में मेडुला पोंस 3 प्रकार के होते हैं। जैसे ये करने पड़ते हैं 3 प्रोसेस से। जैसे फर्स्ट प्रोसेस में 5 बार, फिर बीच में 5 मिनट का स्पेस देंगे, फिर 5 बार, फिर 5 मिनट का स्टेप देंगे, फिर 15, फिर 5, ऐसे 5, 15, 5, ऐसे 30 बार करना होता है। ये गुण 30 बार करने से जो अपने शरीर के अंदर जो कफ होता है, तो जो मतलब खांसी होती है उसकी वजह से कफ इकट्ठा हो जाता है, मतलब गले में, तो वो बाहर आ जाता है। ऐसे काफ़ी गुण होते हैं जिससे न्यूरोथेरेपी से हर रोग का इलाज होता है और कम ही समय में और कम ही लागत में अच्छा सा मतलब पूरी तरीके से स्वस्थ हो सकता है। तो मतलब किसी भी व्यक्ति को या उसके परिवार को अगर ये प्रॉब्लम हो तो एक अपने अच्छे से न्यूरोथेरेपिस्ट के पास जाएं या अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और कॉल करके उस समस्या के बारे में जान सकते हैं और अपनी ज़िंदगी खुशी से जिए। दोस्तों, आप मेरी वीडियो लाइक और कमेंट करें और सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक शेयर करें ताकि हर रोग की समस्या का समाधान मिल सके और आपको आपके परिवार को न्यूरोथेरेपी की जानकारी मिल सके। धन्यवाद।